तो दोस्तों हमारे पास टोटल एम्पलीफायर रिपेयर होने का आया था, ठीक है। तो ये वाला एम्पलीफायर देख रहे हैं, इसमें सेट था पहले से, ठीक है। तो ये इसमें दोनों आईसी खराब हो गया, ठीक है। स्पीकर का जो आईसी है खराब हो गया है, ठीक है। ब्लूटूथ आईसी खराब हो गया, ठीक है। तो इसके जगह पे हम ये वाला यूज कर रहे हैं 6283 आईसी वाला बोर्ड जो होता है, और एक ब्लूटूथ चिप्स आईसी यूज किया है। यहाँ पे ब्लूटूथ चिप्स है जो मोबाइल में कनेक्ट होगा, इसके लिए 5 वोल्ट देने के लिए 7805 हमने यूज किया है, ठीक है। और ये जो देख रहे हैं, ये हमारे पास तीन बस यहाँ पे तीन गो बार देख रहे हैं, यहाँ पे एक ग्राउंड है, ठीक है, और दो का जो लेफ्ट राइट है, ठीक है। और यहाँ पर 12 वोल्ट प्लस और माइनस देना है, ठीक है। ये हमारा अच्छी तरह से काम कर रहा है, ठीक है। आप ये इस तरह से बना सकते हैं अगर एम्पलीफायर आप लोगों का खराब हो गया हो बोले तो, ठीक है।